तो हेलो गाइस, अरे तो हेलो गाइस, कोई बात नहीं, ये दिक्कत हो गई। ये तो गाइस हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। और गाइस आज हम लोग खेलने वाले हैं क्लीन योर की कैप। लेकिन गाइस ये है उसका पार्ट 2। और गाइस पिछले पार्ट में हम लोगों ने लिटरली ये बहुत सारे क्लीनो की कैप्स के लिए बहुत सारे स्पॉन्जेस अनलॉक किए थे, जैसे सर्कल स्पॉन्ज, पॉप्सिकल स्पॉन्ज और ये लेटेस्ट द पॉपरेन स्पॉन्ज। तो गाइस उस पार्ट में मैं करने वाला था ये मिरर सूट से अपने की कैप्स को बहुत खतरनाक। तो इसी वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं मिलियंस में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस फर्स्ट पहले हम लोग मिरर सूट को उठा लिया है गाइस, वैसे हमने उन्हें, और इसके साथ थोड़ी क्लीनिंग कर लेते हैं। और गाइस ये देखो भाई, मैंने इतने सारे पूरे के पूरे मिरर सूट को पूरा ख़त्म कर दिया। और गाइस ये देखो हमारे कैप्स फाइनली हम लोग गाइस मिलियन में पैसे कमा रहे हैं। लेकिन गाइस मेरे को अच्छे की कैप्स नहीं मिलते हैं, इसलिए तुम्हारे भाई ने इतने खतरनाक चीज़ें दिए ना। सबसे पहले गाइस थॉट टू हाँ इसके बारे में, एंड सेकेंड थिंग इज एंड थर्ड नॉट इवन, आई डोंट इवन। एंड गाइस ये कौन सी प्रजाति है गाइस? पिछले पार्ट में भी मेरे साथ ये कुछ हुआ था, आई डोंट नो व्हाट इज दिस। होता क्या है भाई, इसको ठीक कैसे करी? तो गाइस अब मेरे को फिर लीव करने के आना पड़ेगा भाई, आता हूँ मैं। तो गाइस फाइनली हम लोग गाइस फिर आ चुके हैं। गाइस मेरे पास उतने पैसे कैसे आ गए? गाइस मेरे को मिलियंस में चाहिए, एक और ये वाला कर लेते गाइस। नाउ वी भाई तेरे को क्या दिक्कत है? चल कोई बात नहीं गाइस, मैं आई कैन डिलीटेड गाइस। यहाँ पे गाइस लगाया और ये डिलीट हैमर से ख़त्म। और अब हो भाई तेरे को क्या देखो दे? ओ गाइस मैं रिस्पॉन भी हो सकता था। गाइस वर्कर स्पीड को व्हाट शुड आई अपग्रेड? द प्रेस रेडियस बूम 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 बूम। ओके गाइस ये भी अपग्रेड कर दिया, बू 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 बू। जैसे गाइस मैंने ये भी अपग्रेड कर दिया है, और हमने वर्क स्पीड को भी अच्छा खासा कर दिया है। आई हैव बीन अपग्रेडेड दैट आल्सो। एंड नाउ आई थिंक गाइस मेरे पास अभी बहुत सारे रोकड़े आ गए हैं। और गाइस नाउ आई विल रोल, प्लीज कुछ अच्छा आ जाए। यही मेरे को गाइस गंदा लगता है। क्या है ये? चॉकलेट सूप। इसलिए गाइस आई रोल। गाइस मेरे को अब इतना गुस्सा आ रहा है ना, मैं गुस्सी बना दूंगा। कोई बात नहीं गाइस, वाटर सूप इज नॉट डेड गंदा, क्योंकि गाइस वैसे मेरे को गंदी ही चीज़ें मिलने वाली, इसलिए लेस गाइस शाइन नाम और कुछ क्लीन नाम का था कुछ गाइस। लेकिन ये बहुत ज़्यादा पैसे खा रहे हैं। लेकिन गाइस फिर भी मैं करूँगा, देखते हैं इनसे क्या होगा। गाइस नो थिंग्स हैपेंड, बस गाइस थोड़े रोकड़े वेस्ट हो गए मेरे। चलो कोई बात नहीं गाइस, वो तो मैं खरीद लूँगा, वो तो गाइस मेरे को मिल जाएंगे। और गाइस उससे पहले गाइस प्लीज़ आप मेरे सब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और गाइस हियर वी गो लो भाई मैं क्या कर रहा हूँ?
हियर वी गो। इतनी मेहनत कर दी भाई मैंने, अच्छी खासी कर दी है मैंने। और गाइस वो सब तो मैंने प्लेस कर लिया, लेकिन ये देखो एक कामो सोप। गाइस ये कौन सी प्रजाति का सोप है, कोई मेरे को बता सकता है? आई डोंट नो। गाइस फिर रोल करते हैं। ग्रास सोप फिर आ गया भाई ये कामो सोप। चल तेरे को ले ही लेते हैं। गाइस ये कामो सोप 2 बार आ चुका है ना। गाइस ये 2 बार आया तो इसको थोड़ा सा इज्जत दे देते हैं, मज़ा आएगा। सो गाइस ये देखो मैंने थोड़े से लगा दिए हैं। और गाइस अभी भाई ये पता नहीं गाइस कौन सी बीमारी है। गाइस कामो सोप को भी लगा देते हैं सारे के सारे। और गाइस ये देखो मेरे पास 3 मिलियन रुपीज़ हो चुके हैं। लेकिन गाइस आई विल नॉट डू एनीथिंग, क्योंकि गाइस एक कड़वा सच है। ये देखो गाइस एक चीज़ है 6 मिलियन की स्पाइक की स्पॉन्ज। गाइस ये तो 100% यूज पे था। लिटरली गाइस मैं ऑलमोस्ट इसको खत्म कर देता। और गाइस ये तो कुछ शाइनी नहीं 1 मिलियन पे। लेकिन गाइस ये तो गाइस आई कैन बाय 1 मोर वर्कर। मज़ा आ रहा है गाइस। आई डोंट नो व्हाई आई एम फीलिंग वेरी अच्छा। मैं सोप को मैक्स करूँ ऐसा कुछ मेरा मन तो नहीं है फिर भी। और व्हाट शुड आई डू? वाटर सोप आई डोंट इवन वांट। बबल गम नहीं। गाइस मेरे को पॉपरेंट सोप के हिसाब में तो एक भी नहीं मिला। वाटर वाला सोप बहुत आता है। वाह भाई क्या बात है। ओ शेट गाइस कामो सोप है, क्या बात। सो गाइस स्वागत है आपका एक भाई एक नए घंटे में। ये देखो गाइस तुम्हारे भाई के पास पैसे कितने हैं गाइस। तुम्हारा भाई अब ट्रिलियनर। भाई मैंने बहुत ज़्यादा, मैं 1 घंटा तक ग्राइंड कर रहा हूँ। मेरा पूरा मुंह सूख गया है लिटरली। मैंने इतना ग्राइंड किया है ना। और इफ़ यू विल गो टू माई क्या बोलते हैं भाई मेरे को, आई डोंट इवन नो इट। हाँ इंडेक्स। तो गाइस यू विल सी दिस कि क्या आप में गाइस आप जाओगे तो आपको बहुत कुछ दिखेगा। सोप्स में आई डोंट हैव एनीथिंग। मेरा सोप है। और गाइस एक चीज़ की गाइस मैंने इतना ज़्यादा मेहनत की है ना लिटरली, मेरी तो फट गई। और गाइस इतनी मेहनत की है इस वीडियो को, इसलिए जल्दी से लाइक कर दो भाई, सब्सक्राइब कर दो, जो कर सकते हो कर दो। और गाइस ये वीडियो मैं 14 मिनट, मैं बहुत जल्दी इसमें काम कर रहा हूँ अभी इस वीडियो पे, क्योंकि गाइस मैंने बहुत ग्राइंड किया है लिटरली। हाँ भाई मैंने इतनी मेहनत लगी है ना मेरे को ये करने में। ये सब वैसे ही थोड़ा गेम फन था, लेकिन गाइस आई थिंक मेरे को इसकी वीडियो नहीं बनानी चाहिए थी। तो चलो गाइस 14 मिनट पे मैं इसे ख़त्म कर दूंगा। और अभी मैं जस्ट जो कर सकता हूँ वो करूँगा, क्योंकि गाइस मेरा मन ही नहीं है कि मैं और कुछ ऐसा कुछ बनाऊँ। और गाइस ये देखो मैं नया स्पॉन्ज भी खरीद सकता हूँ। ये पता नहीं क्या है, ये 4K गोल्ड स्पॉन्ज, लेकिन अभी मैं उसे नहीं खरीदूँगा गाइस, मेरा मन नहीं है उतना। What should I buy? चलो गाइस इस वीडियो को इसी टाइम पे एंड करते हैं भाई। बहुत मेहनत की है मैंने। वैसे गाइस
ऐसे तो मैं ऐड नहीं करने वाला, इसलिए गाइस मैं थोड़े से अपने फिर क्लीन कर लेता हूँ की कैप्स। मज़ा आ रहा है गाइस मेरे को अब क्लीन करने में की कैप्स। गाइस ये पूरी वीडियो जितनी की थी ना उससे मैंने बहुत कर दिया है। और गाइस 13 मिनट पे भी नहीं, मैं 12 मिनट पे गाइस इस पूरी वीडियो को ख़त्म कर दूँगा। मैं बहुत थका हुआ हूँ। बाय बाय गाइस, मिलते हैं एक नई वीडियो में। बहुत जल्दी ही बोलने वाला हूँ मैं, लेकिन मुझसे पहले गाइस हम लोग पूरा का पूरा ये अपग्रेड कर लेते हैं। भाई इतना अच्छा है मैं। और ये देखो गाइस मेरे वर्कर लिटरली 5 हो चुके हैं। 5 ओ भाई आई कांट इवन बिलीव ये मैंने इतना देर खेल दिया इस गेम को। वैसे का गेमर ब्लॉग्स यानी गेमर फ्लीट भाई का जो रोब्लॉक्स चैनल है उनने भी इस पर वीडियो डाली थी, जो आप वो भी चेकआउट कर सकते हो। मैं प्रमोट नहीं कर रहा वैसे भी उनकी वीडियो, बस ऐसे ही गाइस आई एम सेइंग मेरे को भी उसी वीडियो से थोड़ा इंस्पिरेशन आया, इसलिए आई एम डूइंग दिस यो गाइस। हमारा पूरे के पूरे सारे की कैप्स क्लीन हो चुके हैं। और गाइस मैं शाउट आउट भी दे दूंगा कई महीनों बाद, 4 साल 5 साल बाद, 5-6 साल बाद। गाइस एसिड रेन वेदर है तो गाइस अभी ये देखो जो आप देख रहे हो ना गाइस यही है। तो गाइस मिलते हैं एक नई वीडियो में। बाय बाय गाइस, मैं बहुत थका हुआ हूँ। बाय बाय गाइस, जल्दी से जाओ, मेरे को सोना है भाई, मैं जा रहा हूँ।